हेलो बच्चों। अरे वाह, ये देखो एक टर्टल। वाह, और ये क्या रखे हैं इतने सारे रंग बिरंगे, ये तो लंबी लाइन है ब्लॉक्स की। चलो देखते हैं क्या ये टर्टल इनको एक बार में गिरा पाएगा। ओ वाह, वेरी नाइस। एक बार फिर देखते हैं छोटा स्लो करके। वाह, वेरी गुड, वेरी नाइस। और ये टर्टल कहाँ जाके घुस गया अंदर, कहाँ चले गए अंदर। ओ ये रहा, ये रहा, ये छिप गया जाके। वाह, अरे वाह, ये देखो बच्चों एक चिड़िया पक्षी कितना अच्छा है। चलो तुम्हें तुम्हारे दोस्तों के पास ले चलते हैं। लेकिन ये क्या हो रहा है यहाँ पर, ग्रीन और येलो चिड़िया तो लड़ रहे हैं आपस में, एक दूसरे को खा ही जाएंगे लगता। क्या बात हो गई, आप लोग लड़ क्यों रहे हो। अरे ये देखो मेरा खाना खा रही थी और ये मेरा खा रहे थे। अरे आप कुछ नहीं बोल पाए इनके बीच में, ये दोनों लड़ रहे हैं। अच्छा ठीक है, मैं आप लोगों को अलग अलग खाना दे देती हूँ, लड़ो नहीं, अपना अपना खाओ, ठीक है। ये रहा आपका, ये पकड़िए, आप खाइए और आप भी लीजिए, ठीक है। अब लड़ना नहीं कोई, सब अपना अपना अलग अलग खाइए और मस्ती से रहिए। अरे वाह, ये देखो एक छोटा बेबी, ये कितनी अच्छी बॉल रखी है पर्पल कलर की। अरे ये तो खुल भी जाती है। वाह, वेरी नाइस। इसमें कुछ है भी, क्या क्या है इसमें दिखाओ जल्दी से। अरे वाह, इसमें तो ये एक गर्ल है चुटकी। वाह, और देखो स्पाइडरमैन है और ये है एक ब्लू बर्ड। वाह, कितनी सुंदर लग रही है ये चिड़िया, कितनी मस्त है ये। वाह, वेरी गुड। आपको इसके सर पे रख देते हैं कितनी फनी लग रही है ना। वाह, कितनी अच्छी है स्टंट करते हुए। और ये देखो छोटा सा स्पाइडरमैन। चलो बेबी आप इन सबसे खेलो, हम आगे देखते हैं। अरे वाह, ये देखो यहाँ पर एक हेलीकॉप्टर है और एक एरोप्लेन है। चलो इनको रेस करा कर देखते हैं इन दोनों में कौन ज़्यादा फास्ट है। और यहाँ पर एक बिल्ली भी है और एक एलिफेंट भी है छोटा सा क्यूट सा। वाह, वेरी गुड। पहले आप दोनों को देखते हैं कि कौन जीतता है। 1 2 3 गो। ओ बिल्ली तो जीत गई, लेकिन एलिफेंट को क्या हुआ, ये क्यों लुढ़कते हुए गया है इस तरह से, जबकि एलिफेंट तो ज़्यादा ताकतवर होता है। अरे वाह, ये देखो अब एरोप्लेन में कराते हैं, देखें कौन जीतता है। चलो लाइन में खड़े हो जाओ। ओके, 1 2 3 गो। वाह, हेलीकॉप्टर ज़्यादा तेज निकला, एरोप्लेन तो स्लो स्लो गया। आप जीत गए हेलीकॉप्टर, वेरी गुड। यहाँ पर देखो इतनी सारी बॉटल्स रखी हैं और हमारे पास एक बॉल भी है। चलो निशाना मार के देखते हैं कितनी बॉटल्स गिरा पाएंगे। ओ ये एक बार में 3 गिरा दी, पर एक क्यों रह गई। कोई बात नहीं, हम एक बार और ट्राई करेंगे और इसको भी गिराने की कोशिश करेंगे। यस, हमने कर दिखाया। अरे वाह, ये देखो ट्रेन जा रही है, लेकिन ये क्या हुआ, ये तो पहले ही रुक गई। अरे सही से चलो ना, इतना लड़खड़ा कर। ये देखो फिर रुक गई बार बार और लड़खड़ा। अरे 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 अरे, कहाँ भागी जा रही हो अकेले अकेले, अपने डिब्बे को छोड़ दिया। और ये देखो टाइगर जा रहा है। अरे टाइगर इतनी जल्दी क्या है, ये क्या कर दिया, पहले ट्रेन को निकल जाने देते। ओह ये तो देखो अपने साथ ही घसीट के ले जा रही है। अरे वाह, इसको निकलने दो। और फिर अरे भालू तुम भी आ गए बीच में, और देखा क्या हुआ, लुढ़क गए ना, लुढ़कते हुए पहुंचे। ट्रेन को जाने दो, जाने दो। स्पाइडरमैन कहाँ से आ गया अब बीच में, ये भी सब ट्रेन के आगे ही आ रहे हैं, कोई ट्रेन को नहीं चलने दे रहा है। अरे ये क्या है, एलिफेंट स्कूटर पे और एक खाली स्कूटर। वाह, देखते हैं इन दोनों स्कूटर में कौन ज़्यादा स्कूटर अच्छा है, कौन जीतता है। ये देखो रैंप है, इस पे चलाएंगे कि कौन फास्ट है। ओ वाह, लेकिन ये एंड तक नहीं गया, पहले ही गिर गया। अब एलिफेंट आपकी बारी है, जाओ जाओ। ओ वाह, वेरी नाइस, आप बिल्कुल सीधा गए एंड तक, यानी आप ज़्यादा अच्छे निकले एलिफेंट। ओ ये देखो एक रोबोट, इसको भी चलाते हैं। ओ ये भी स्कूटर के पास गिरा जाके, एलिफेंट के पास तक नहीं पहुंच पाया। अरे वाह, ये देखो एक इतनी भारी सी गाड़ी, बड़े बड़े पहियों वाली। देखा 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 देखा, ओ नो, ये तो कितना स्लो गई और बीच में ही गिर गई। मज़ेदार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। बाय बच्चों।